सर्वर पीसी को अपग्रेड कर रहे हैं, उसी का पार्ट 2 है। नया मदरबोर्ड खोल खाल के इसमें सब पार्ट पुर्जा को ऐड कर देते हैं। अब बारी था प्रोसेसर में थर्मल पेस्ट लगाने का। जितना भी प्रोसेसर चरखूट होता है ना, उसमें ऐसे ही पेस्ट लगाया जाता है ताकि पूरा जगह अच्छा से लग जाता है। फैन इसमें स्टॉक फैन ही लगा दे रहे हैं और किसी का जरूरत नहीं है। और जिस कैबिनेट में इसको कस रहे ब्रांड है डॉग, इसमें 7 हार्ड ड्राइव लगाने का ऑप्शन दिया है। ऐसे तो अभी सर का 3 है और एक SATA SSD। सारा पार्ट पुर्जा कैबिनेट फड़फड़ा के बिल्ड कर दिए। सबसे ज्यादा टाइम तो 3 हार्ड ड्राइव को माउंट करने में लगा। अब सब कुछ हो गया तो केबल में लास्ट बचता है और ग्राफिक्स कार्ड 3050 को भी लगा दिए। अब फाइनली ऑन करके देखे और ऑपरेटिंग सिस्टम को फ्रेश इंस्टॉल कर दिए। ऐसे सारा पार्ट पुर्जा लगने के बाद कैबिनेट बहुत भारी हो गया था और लुक बहुत शानदार है। सर्वर पीसी अपडेट कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और गिव अवे कल अनाउंस कर दिए थे, लाइव में आके नहीं देखे हो तो वीडियो जाके देखना। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना।